अरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में तो बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। वाह, देखिए इस बहुत बड़ा जेसीबी से हम लोग आज बनाने वाले हैं खेत, और हमारा काम भी चालू हो गया है। दोस्तों देखिए, इतना बड़ा जेसीबी, और इसमें हम लोग खेत से रेत को हटा रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। ओहो हो, देखिए देखिए दोस्तों, अरे कितना ज्यादा इसमें रेत आ गया है। लगता है जेसीबी इसको नहीं हटा पाएगा। ओ, हटा दिया दोस्तों। दोस्तों देखिए देखिए दोस्तों, वाह जबरदस्त। दोस्तों देखिए, इधर से उधर हो रहा है जेसीबी, और इसका पूंछ तो देखिए कितना बड़ा है। ओ हो, फिर से काम में लग गया है जेसीबी। कैसे रेत को हटा रहा है देखिए। इन सभी रेतों को हम लोग ले करके जेसीबी द्वारा डालेंगे एक डंपर और एक ट्रैक्टर में। तो आगे आपको देखने को मिलेगा एक जबरदस्त ट्रैक्टर और एक डंपर। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा रेत सकलने का काम पूरा हो गया है। अब हम इस रेत को जल्दी से डालेंगे अपने ट्रैक्टर और पोलो ट्रक यानी कि डंपर में। दोस्तों बेचारा ये लड़का बहुत ज़्यादा मेहनत करता है, इसके लिए तो एक लाइक बनता है। दोस्तों इसने तो पूरा जेसीबी चलाना सीख लिया है। देखिए देखिए कैसे चला रहा है जेसीबी को। दोस्तों ओ, अब इसने तो इसमें रेत को डालना भी शुरू कर दिया है। देखते हैं कितने बार में ये रेत भर पाता है। अरे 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 अरे, ओ छोटे वाले डंपर के बकेट से इसको डाला जा रहा है। दोस्तों ओ देखिए जबरदस्त। दोस्तों क्या आप भी अपने जेसीबी से ऐसा काम करते हैं? क्या आप भी अपने आसपास में साफ सफाई का काम करते हैं? दोस्तों फिलहाल तो ये बच्चा अपने खेत की साफ सफाई कर रहा है ताकि इसमें फसल लगा सके। ओ, अब तो ये डंपर फुल होने वाला है। दोस्तों देखिए जेसीबी भी कितना जबरदस्त काम कर रहा है। अरे वाह वाह वाह। इसके बाद दोस्तों नंबर आएगा एक छोटा सा ट्रैक्टर का, जो कि बहुत ही ज़्यादा खटारी है और उसका ज़्यादा ताकत नहीं है। दोस्तों देखिए इस ट्रैक्टर को। ओ चलिए एक बार इस ट्रैक्टर में भी हम डालते हैं ताकि ट्रैक्टर भी इस रेत को अपने घर ले जा सके। ओ ये तो बहुत पुराना ट्रैक्टर है दोस्तों, इसका तो ताकत भी कम है। बेचारा बहुत ही ज़्यादा गरीब आदमी है। चलिए इसके लिए एक सब्सक्राइब भी कर दीजिए ताकि इसको एनर्जी मिल सके। तो चलो देखते हैं कितना रेत इसमें आता है। ओहो, ये तो एक ही बार में फुल हो गया। लेकिन देखते हैं इसको चल पाता है कि नहीं चल पाता है, क्योंकि इसका ताकत कम है। चलिए ये भी अब फुल हो गया। ओ देखिए दोस्तों, अरे अरे अरे, इसने तो एकदम ज़बरदस्त तरीक़ा से पूरा रेत को ले गया। ओहो हो, थैंक यू दोस्तों, बाय बाय।